हेलो गाइस, कैसे हैं आप सभी। आई हो आप सभी अच्छे होंगे। आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल में स्वागत है। तो बैक टू माय न्यू ब्लॉग। यहाँ पे मैं धुल रही हूँ कपड़े। नहा के आने के बाद मैं फटाफट से कपड़े धुलने बैठी क्योंकि अभी सो रहा था, इस वजह से मैं कपड़े धोने लगी क्योंकि मशीन में चल रही। तो मैंने लगा चलो कपड़े धो लेते हैं पहले, उसके बाद रेडी हो जाएंगे, वरना रेडी होने में लग गया। जब तक अभी जग गया तो फिर कपड़े रह जाएंगे। तो इसलिए मैं, क्योंकि कपड़े हो गए थे 8 दिन के। अभी मैं और अर्शु तीनों बीमार थे क्योंकि वायरल फीवर हो रखा था तीनों को। तो मुझे थोड़ा रिलैक्स मिल गया है। तो मैंने नहा के उसके बाद मैं कपड़े धोने लगी। तो यहाँ पे मैं धो रही हूँ कपड़े और उसके बाद दिखाते हैं आप सभी ब्लॉग में कंटिन्यू बने रहिए क्योंकि ब्लॉग भी कुछ टाइम से मेरे नहीं आ पाए। ऐसे ही डाल दिया मैंने थोड़ा बहुत, तो ठीक है, क्योंकि परेशान थी तो परेशान में कुछ मन नहीं करता। खुद परेशान, बच्चे भी परेशान, तो ब्लॉगिंग वगैरह करने का मन नहीं करता। कैसे ब्लॉगिंग करो क्या नहीं करो। तो इसलिए मैंने ब्लॉगिंग कुछ ज़्यादा नहीं की, ऐसी थोड़ी बहुत की होगी लेकिन ज़्यादा नहीं। क्योंकि परेशान हो तो कुछ भी अच्छा नहीं लगता, खाना पीना भी नहीं, कुछ भी मन नहीं करता खाने का कुछ भी। आज कई दिन हो गए, फीवर भी नहीं आ रहा है मुझे, बस खांसी है और जुकाम है। उसके बाद भी खाने का तो बिल्कुल मन करता ही नहीं है कि कुछ खाओ। तो चलो चलते हैं, कपड़ा धोने के बाद उसके बाद फिर मैं रेडी होती हूँ। तो गाइस यहाँ पे हो रहा है शाम का टाइम, शाम के बज रहे हैं 6:30। तो यहाँ पे अर्शु की मैम पढ़ा रही है अर्शु को ट्यूशन, और अभी को मैंने सुला दिया है। अभी को सुलाने के बाद तो मैंने सोचा फटाफट से मैं बनाती हूँ खाना। मैं सब्जी छौके रख देती हूँ, आटा लगा के रख दूँगी, तो अर्शु डैडी जब आएंगे उस टाइम पे मैं रोटियाँ सेक दूँगी। फिर अभी परेशानी से कुछ करने नहीं देता है, तो इसलिए फटाफट से अर्शु पढ़ा ट्यूशन, मैं सब्जी यहाँ पे सब्जी छौंक रही हूँ। यहाँ मैं बनाई कुर्ती फली, कोई बोलता है ग्वार की फली, लेकिन मैं बोलती कुर्ती फली। मेरे मायके में कुर्ती फली बोलती है तो मैं कुर्ती की ही फली बोलती हूँ। तो यहाँ पे मैं फटाफट से सब्जी छौंक रही हूँ। सब्जी छौंकने के बाद फिर मैं लगाऊंगी आटा। आटा लगाने के बाद फिर अभी अगर जग भी जाएगा ना तो कोई दिक्कत नहीं होगी, क्योंकि जब ऑफिस से आएंगे उसी टाइम पर रोटी सेकना है, तो उसी टाइम मैं रोटी सेक दूँगी। अभी क्या हुआ, नहीं जग रहा भैया? मेरे बेटा को इतनी सारी खांसी आ रही है, मेरे बाबू को, मेरे बच्चे की खांसी सही होकर ही नहीं दे रही। हाँ
तो उसे पूजा भी इसको लेके दी है मैंने, क्योंकि इतना तो परेशान है ये। और ये अभी उठने का नाम नहीं ले रहे। देखो 11 बज रहे हैं लेकिन अभी उठ नहीं रहे। अब तो उठ जा बेटा। हाँ मेरा बेदर हो रहा है, मेरा बच्चा नहीं रोएगा, मेरा बच्चा नहीं रोएगा। नहीं नहीं, क्या हुआ, क्या हुआ मेरे बेटा को? देखो डैडी, डैडी ऑफिस गए, मेरे बाबू के डैडी ऑफिस गए। हाँ नहीं नहीं, मेरा बाबू नहीं रोएगा। बहुत ज़्यादा परेशान है बच्चे, ये परेशान है, वो तो ठीक है, इसकी खांसी नहीं कम हो रही इस लड़की की। चलो दवा दे दूँ मैं आपको, दवा पी लो बस, दवा पी लो आप बस, ठीक हो जाएगा मेरा बेटा। हाँ बस, नहीं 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 नहीं, अर्शु भैया उठ जाओ, अर्शु भैया। हाँ चलो शांत शांत शांत, मेरा बेटा भिक्स लगा दोगे, बाबू के भिक्स लगा दो अपने बेटा के। हाँ भिक्स लगा दो अपने बेटी के। हैं नहीं नहीं रोएगा मेरा बेटा, नहीं रोएगा बिल्कुल भी। पैरों में लगा दूँ ना, अरे बस बस। हाँ मेरा बाबू, मम्मा का। अर्शु भैया उठ जाओ, बाबू रो रहा है भैया, अर्शु भैया। हाँ अर्शु भैया उठ जाओ, बाबू रो रहा है, अर्शु भैया, अर्शु भैया। अर्शु भैया उठ ही नहीं रहे, अर्शु भैया गंदे हो गए बहुत, अर्शु भैया बहुत गंदे हो गए। पसीने लगा दूँ? नहीं नहीं, खांसी तो खांसी सर्दी में हाथ करके लगा, पूरी रात सो भी नहीं पाता। नहीं नहीं, चलो बस चलो, मैं अपने बाबू को आराम। अभी मेरा बेटा भी ठीक नहीं हो रहा है, फिर से दवा लेने चलेगा अभी। और अभी के डैडी भी आ गए, बज रहा है 5, अभी के डैडी आ गए। अभी क्योंकि परेशान है इस वजह से, इससे ज़्यादा दवा दिलवाने हम लोग, फिर लेट हो जाते हैं डैडी आने के लिए ऑफिस से, दवा नहीं आ पाती है। डैडी कर रहे हैं आराम, और बाहर आ रही है बारिश। मौसम देखते बाहर का मौसम कैसा मौसम है बाहर का। यह है मौसम, ठंडा ठंडा मौसम हो गया, बारिश आ गई इसलिए सारे कपड़े भी धुले थे, कपड़े हटाने पड़े बारिश की वजह से, बूंदें पड़ रही हैं, कीचड़ कीचड़ हो गई। लेकिन मौसम अच्छा हो गया, मौसम अच्छा हो गया ना, अच्छा हो गया मौसम। बताओ, बोलो अच्छे से करो, अच्छा हो गया। बहुत ज़्यादा इतनी खांसी है, खांसी से और सर्दी से बहुत ज़्यादा परेशान है। फीवर नहीं, लेकिन खांसी सर्दी से बहुत परेशान है। चल कहाँ देख रहा है ये कहाँ देख रहा है अभी? ये सारे कपड़े रखते हैं यहाँ पे, भींग रहे थे, सारे गीले ही पड़े हैं अभी तक कपड़े तो। चलो, और भैया कहाँ पढ़ रहा है? ट्यूशन, भैया ट्यूशन पढ़ रहा है। ये क्या हो गया? ओ खांसी आ गई, यहाँ भैया पढ़ रहा है ट्यूशन। इसे की मात्रा आज बताई थी मैंने, मैंने कुछ बड़ बोल दिए इस वजह से। डैडी ले रहे हैं अपना चश्मा, है ना। अभी आ गया दवा लेके, अब डैडी चश्मा ले रहे हैं, फिर हम घर जाएंगे। भैया घर तो रह गया है। ये देखो कैसा लग रहा है मेरा बाबू बिंदी लगा के। रहने बेटा, बाबू बहुत परेशान है, थोड़ी देर सोया है दवा खा के बस। देखो मेरी बिंदी निकाल के और खुद ने अपनी बिंदी लगवा ली। बिंदी परेशान से मेरी बिंदी निकाल के तो लगवाई है बिंदी इसने। क्या देख रहा है? ये देख रहा है, ये तो गुड़िया रानी बन गई, गुड़िया रानी। अरे अपनी मासी की तरह लग रहा है, अपनी माची की तरह। प्रियंका माची है। मेरी सर में दर्द होता है, बिक्स लगवाई तो बिक्स में उसने मेरी बिंदी ली और निकाल के लगवा दी। इन बच्चों को सोने का टाइम होता है, ये थोड़ा सा दवा ला के डॉक्टर के यहाँ से दवा खाने के बाद थोड़ी देर सो लिया है। ये रात में भी नहीं सोया था और दिन में भी नहीं सोया है, तो ये सो लिया। बच्चे करते हैं। उसने नर्सरी में दे दी लगा निकाल के। भैया ने बिंदी निकाल ली बाबू की। क्या खाया आपने? फेस पे क्या लगा है?
विक्स। क्या खाया आपने? दिखाओ। तेरे तो क्या है? कुछ भी। क्या थे? जो आपने फैन खाए ना चाय से, वो फैन का ही वो है। ये फैन था, ये फैन खा लिया इसने। जो हवा देता है ना, हवा वाला फैन खा लिया था। हवा वाला फैन नहीं, चाय से जो फैन खाते हैं वो वाला फैन, हवा वाला नहीं, फैन। हवा वाला फैन खाया सच में। चलो गुड नाइट, गुड नाइट, बोलो गुड नाइट गाइस। मैं गुड मॉर्निंग, क्योंकि अब सो नहीं रहे। गुड मॉर्निंग। सो नहीं रहा था कि गुड मॉर्निंग हो रही है। गुड मॉर्निंग। हेलो गाइस, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप सभी? तो यहाँ पे मैं जल्दी से उठी हूँ। मैं आज लेट हो गई थी उठने के लिए, तो मैं जल्दी जल्दी से झाड़ू लगा रही हूँ क्योंकि उन्हें ड्यूटी भी जाना है। और अर्शु तो उठ ही नहीं पाया, वो तो स्कूल जा नहीं पाया क्योंकि क्या होता है ना, अर्शु इसलिए नहीं जा पाता, उसमें उसकी कोई वो नहीं कि नहीं जा पाया, उसमें हमारी क्या अभी परेशान है क्योंकि अर्शु तो आराम मिल गया उसको, लेकिन अभी को आराम नहीं है। तो पूरी रात खांसते खांसते इतना परेशान रहता है, बहुत ज़्यादा। तो हम उसे देखा हुआ आपने कि हमने उसे रात में उसे दवा दिलवा के ही आए उसे हम। तो दवा लेने के बाद थोड़ी देर वो सो गया था, तो रात में पूरी रात नहीं सोया है वो। तो सुबह के टाइम जब उठने का टाइम होता है ना, उस टाइम पे वो सोया है। थोड़ा सा मैं लेट हो गई उठने के लिए, तो मैं फटाफट से आज जल्दी जल्दी में झाड़ू लगा रही हूँ। झाड़ू लगाने के बाद फिर मैंने फटाफट से मैं गई पोंछा लगाने के लिए। मैं जल्दी जल्दी पोंछा लगा लेती हूँ मैं। तो झाड़ू के बाद फिर मैंने यहाँ पे लगाया पोंछा। तो यहाँ पे देखो मैं पोंछा लगा रही हूँ, इधर देखो। तो फटाफट जल्दी जल्दी से काम कर रही हूँ, पोंछा लगा रही हूँ। और शू के डैडी भी सुबह के टाइम ही सोए थे क्योंकि वो भी 2 दिन से रात में काम ही कर रहे हैं। पता नहीं क्या उनका ऐसा काम है, क्योंकि कल तो हाफ डे आ गए थे अभी की वजह से वो, तो इसलिए से कर मेरा काम थोड़ा हो गया है। तो मैं इसे रात में फिनिश करता हूँ। अगर जैसे अर्शु के डैडी सो रहे होते हैं तो अभी उनके पास जाके सो जाता है, लेकिन अर्शु को ही मेरे पास सोना है और अभी को ही मेरे पास सोना है, तो इसलिए और ज़्यादा दिक्कत होती है। वो बड़ा है, उसके बाद भी नहीं सोता, मम्मा से ही चिपक के सोना है उसे नींद नहीं आती है। और इधर वो छोटा है तो उसे तो नींद आनी नहीं है। तो मैं जल्दी जल्दी से लगा रही पहुँचा। तो चलो आपसे आगे दिखाती हूँ कि मैंने जल्दी जल्दी से कितनी जल्दी मैंने काम किया था। चलो तो चलते हैं, आप सभी को आगे दिखाते हैं। तो आप सभी ब्लॉग में कंटिन्यू बने रहिए और प्लीज़ चैनल को लाइक करें, शेयर करें एंड सब्सक्राइब करें। तो चलो दिखाते हैं आप सभी को फटाफट से पोंछा लगाने के बाद। तो यहाँ पे मैं बना रही हूँ खाना, उनका लंच तैयार कर रही हूँ क्योंकि सिर्फ आधा घंटा रह गया था। तो मैंने सोचा फटाफट से मैं क्या बना सकती हूँ। तो मैंने फटाफट से टमाटर प्याज की चटनी छौंकी फटाफट से, और जल्दी से मैंने छौंकने के बाद फिर मैंने उनकी बनाई कॉफ़ी बनाने के बाद फिर मैंने रोटी बनाई कि मैंने वो कॉफ़ी बनाई है तो कॉफ़ी पियेंगे, तो ये तो मैं रोटी बनाती हूँ। तो यहाँ पे रोटी बना, यहाँ पे वो लंच रेडी, यहाँ सब्जी, ये मैं जा रही हूँ कॉफ़ी देने के लिए अर्शु के डैडी को। यहाँ मेरी चाय बन रही है। तो चलो बाय।